आजकल सर्दी का मौसम है और आजकल के समय में एक चीज बहुत ही आम है, बुखार। बुखार कोई जानलेवा बीमारी नहीं है, बल्कि आपके शरीर में छुपी हुई किसी परिस्थिति का संकेत हो सकता है। बुखार आपके कई अंगों को प्रभावित करता है, जैसे कि फेफड़े, आंत और वायु मार्ग। लेकिन हमें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि बुखार के कारण हमारे कौन से अंग प्रभावित हो रहे हैं। हमें तो बस बुखार को ठीक करना है और उसके लिए हम जो मन में आए वो दवाई ले लेते हैं। कुछ बुखार ऐसे भी होते हैं जो कि संक्रमण यानी कि वायरस के कारण होते हैं। यदि आपको कभी भी वायरल बुखार होता है तो भूल कर भी एंटीबायोटिक्स मत लीजिएगा। यदि आप एंटीबायोटिक लेंगे तो आपके रेड ब्लड सेल्स जल जाएंगे और उसके कारण आपको प्लास्टिक अनीमिया भी हो सकता है। यदि प्लास्टिक अनीमिया की स्थिति ज्यादा समय तक आपके शरीर में रहेगी तो वो कैंसर का कारण भी बन सकती है। अब आप सोच रहे होंगे कि मार्केट में सिर्फ एंटीबायोटिक्स ही तो उपलब्ध हैं और मैंने वो भी इस्तेमाल करने के लिए मना कर दिया, तो अब हम क्या करें? एक उपाय अभी भी शेष है। आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक दवा के बारे में बताऊंगी जो कि कई प्रकार के बुखार को ठीक करने के लिए जानी जाती है। तो आइए जानते हैं उस दवाई के बारे में। नमस्कार, मैं रितिका आचार्य एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल परमानंद आयुर्वेद में। आज हम बात करेंगे महासुदर्शन काढ़ा के बारे में। इससे पहले कि मैं आपको इसके फायदे बताऊं, मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप इस दवा को या अन्य किसी भी आयुर्वेदिक औषधि को हमारे यानी कि परमानंद आयुर्वेद से घर बैठे ही मंगा सकते हैं। महासुदर्शन काढ़ा प्रवाही और हर्बल दवा है जो कि फर्मेंटेशन से तैयार की जाती है। इस दवा को खास तौर पर बुखार के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। इस काढ़े में 5 से 10% सेल्फ जनरेटेड अल्कोहल भी होता है। इस दवा के इस्तेमाल से किसी भी कारण से होने वाले बुखार को ठीक किया जा सकता है। यह मूत्र की मात्रा को बढ़ाता है, साथ ही साथ पाचन शक्ति को भी बढ़ाता है। इस दवा के इस्तेमाल से फ्लू, टाइफाइड, मलेरिया, शीत ज्वर और लीवर स्प्लीन के कारण होने वाले बुखार को ठीक किया जा सकता है। महासुदर्शन काढ़ा में एंटी मलेरियल, एंटीवायरल और एंटीबायोटिक गुण विद्यमान होते हैं। यही कारण है कि ये इतने प्रभावशाली रूप से सभी प्रकार के बुखारों को ठीक करती है। वैसे एक कारण और है, वो है इसके तत्व। तो चलिए जानते हैं इसके प्राकृतिक तत्वों के बारे में। इस दवा को बनाने में चिरायता, हरितकी, गुड़ और दालचीनी का इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि इस दवा में गुड़ का इस्तेमाल होता है तो डायबिटिक पेशेंट इस दवा का सेवन शुरू करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य करें। अब हम बात करते हैं इसके डोजेस की। इस दवा का सेवन लगभग सभी कर सकते हैं। आपको इसका सेवन 5 से 24 ml पानी की बराबर मात्रा के साथ करना है। आपको ये दवाई दिन में 2 बार, सुबह और रात, खाना खाने के बाद ही करनी है। वैसे ज्यादा अच्छा ये होगा कि आप अपने सेवन मात्रा अपने डॉक्टर से पूछकर ही करें। अगर आपको आयुर्वेदिक चिकित्सक ढूंढने में कोई भी परेशानी हो रही है तो अब आप हमारे यानी कि परमानंद आयुर्वेद के द्वारा घर बैठे ही हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। उसके लिए बस आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है जो कि है www.paramanandayurveda.com। उस पे जाएं और कंसल्ट आवर डॉक्टर लिंक पर क्लिक करें। इस लिंक के द्वारा बिना किसी चार्ज के आप हमारे डॉक्टर से बात कर पाएंगे। यदि आप चाहें तो हमारी इस साइट के द्वारा किसी भी प्रकार की आयुर्वेदिक औषधियां भी मंगा सकते हैं। ऑनलाइन दवाई मंगाने के साथ साथ आप हमें फोन या SMS करके भी अपनी दवाइयां मंगा सकते हैं। उसके लिए बस डायल करना होगा 9990004674। इस नंबर पर कॉल करके अपनी औषधि का नाम बताकर आप अपना ऑर्डर बुक कर सकते हैं। यदि आप किसी भी प्रकार की औषधि को परमानंद आयुर्वेद से मंगाते हैं तो उन सभी दवाइयों पे हम आपको देते हैं 10 से 15% तक का डिस्काउंट भी। परमानंद आयुर्वेद से किसी भी प्रकार की दवाई मंगाने के लिए आपको दवाई के मूल्य के अलावा कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना है। परमानंद आयुर्वेद सुविधा देता है आपको फ्री होम डिलीवरी की और ऐसा करने वाली हम इस देश की एकमात्र कंपनी है। इतना ही नहीं, यदि आप चाहें तो दवाइयां हमारे VIP ऑर्डर फॉर्म के द्वारा भी मंगा सकते हैं। बस हमारी वेबसाइट के होम पेज पे जाएं, वहां आपको VIP ऑर्डर फॉर्म मिलेगा। उस फॉर्म के द्वारा जिस भी दवाई की डिमांड आपकी हम तक आएगी वो आयुर्वेदिक औषधि हम आपको उपलब्ध कराएंगे। आज की मेरी इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी।
यदि मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं आपको अगली बार फिर से आयुर्वेद और आयुर्वेदिक दवाइयों के बारे में जानकारियां दे पाऊं। अगर अगली बार आपके घर में किसी को भी बुखार हो तो याद रखिएगा कि एंटीबायोटिक्स नहीं लेनी है। अगली बार मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नई आयुर्वेदिक औषधि और उसके बहुत सारे लाभ के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।